कि आप खराटे से परेशान है, आपका सोते ही नाक बजना शुरू कर देता है, इसके वजह से आपके घर वाले सब परेशान रहता है। तो सिर्फ आपके लिए अगर आप डेली 5 मिनट दे सकते हैं तो आप ये समस्या से आप छुटकारा मिल सकते हैं। खराटे जो लेता है उसको पता नहीं चलता है, लेकिन उनके साथ जो सोने वाला है वो परेशान रहता है। तो मैं आज खराटे के कारण और कुछ लाइफ स्टाइल चेंजेस और कुछ ओरोफेरिंजियल एक्सरसाइज दिखाऊंगा, जिसको इस्तेमाल करके आप 15 से 20 दिन के अंदर ही इसका रिजल्ट मिलना आपको शुरू हो जाएगा। आपका खराटे की समस्या, नाक बजाने की समस्या, सोरिंग प्रॉब्लम धीरे धीरे कम हो जाएगा। नमस्कार, पेनलर अभिजीत चैनल में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा खराटे क्यों आता है, खराटे की समस्या से कैसे आप समाधान कर सकते हैं। सिर्फ 10 से 15 दिन आप ये ट्रीटमेंट लेंगे, लाइफ स्टाइल चेंजेस करेंगे तो आपका ये खराटे के प्रॉब्लम धीरे धीरे आपका कम हो जाएगा। खराटे सबको आता है, चाहे छोटे बच्चे से लेके बुजुर्ग तक आदमी को आ सकते हैं। कुछ बीमारी के कारण आ सकते हैं, जैसे छोटे बच्चे में जब सर्दी जुकाम लगता है, नाक नोज में कंजेशन होता है, उसके वजह से हो सकता है। टॉन्सिलाइटिस होता है तब भी हो सकता है। और जैसे मोटा होने के बाद जो ओबिस आदमी है, मोटा है, उनको भी हो सकता है। आपका इंटरनल कुछ जो एआरओ है उसमें प्रॉब्लम होने से आपका खराटे आ सकते हैं। ये सब कुछ बीमारी है जिसके अगर आप ट्रीटमेंट लेंगे तो ये समस्या की समाधान हो जाएगा और नाक डाकना बंद हो जाएगा। जैसे अगर सर्दी जुकाम से हुआ है तो उसका ट्रीटमेंट लेके ठीक कीजिए, हो जाएगा ठीक। अगर नेजल पॉलिप हुआ है आपका, उसके वजह से भी होता है तो नेजल पॉलिप को ट्रीटमेंट लेके ठीक कर सकते हैं। साइनस में इंफेक्शन होने के वजह से भी होता है, तो ये सब ट्रीटमेंट लेंगे तो ये ठीक हो जाएगा। लेकिन कुछ हेल्दी पीपल से, कुछ हेल्दी आदमी है जिनको ना ये सब प्रॉब्लम है, फिर भी उनका नाक बजते रहते हैं, खराटे आते रहता है। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम उनको नहीं होता है जो उनके साथ सोने वाला जो घर वाले है, उनको परेशानी होता है। कभी कहीं घूमने जाते हैं, कोई रिलेटिव के घर में जाते हैं, तो अब ये मजाक की पात्र बन जाता है, खुद को शर्म आता है, क्योंकि इतना जोर से कोई नाक बजाता है, खराटे मारते हैं, जिसके वजह से अगल बगल वाले को नींद हराम हो जाता है, सारा दिन बेकार हो जाता है। और जिसका खराटे आता है, किसी आदमी का सुबह सुबह सिर दर्द भी होता है, दिन में उनको एनर्जी भी नहीं लगता है। खराटे एक सिर्फ नॉर्मल प्रॉब्लम नहीं है, कभी कभी ये लाइफ थ्रेटनिंग भी हो जाता है। अगर ये स्लीपिंग एपनिया हो जाता है, ये ऑब्स्ट्रक्शन स्लीप एपनिया अगर होगा तो इनका ऑक्सीजन लेवल बॉडी में कम हो जाएगा, ब्रेन में ठीक से ऑक्सीजन नहीं पहुंचेगा, इसके वजह से भी इनका जान हानि हो सकता है, जान का खतरा हो सकता है। क्योंकि बॉडी में ऑक्सीजन लेवल कम हो जाएगा तो धीरे धीरे बहुत सारे बीमारी पैदा हो सकता है। तो ये अगर क्रोनिक खराटे है, मतलब काफी लंबा ड्यूरेशन से अगर वो खराटे लेते हैं, तो धीरे धीरे स्लीपिंग एपनिया में भी कन्वर्ट हो सकता है। तो खराटे सिर्फ नॉर्मल मत समझिए, कभी कभी ये लाइफ थ्रेटनिंग भी हो सकता है। तो खराटे में अगर कुछ लाइफ चेंजेस करेंगे तो ये खराटे आपका कम हो सकते हैं। जैसे खराटे जो अल्कोहल पीने वाला है, वो अल्कोहल पीते उनका जो इंटरनल मसल, जो गला के पीछे वाला मसल, टांग की मसल, वो रिलैक्स हो जाता है। आज सोते हैं तो फिर वो मसल जो एआरओए ऑब्स्ट्रक्शन होता है, बाधा क्रिएट करता है, उसके वजह से ये अल्कोहल पीने वाला को सोरिंग या खराटे आता है। सिगरेट पीने वाले को भी आता है। तो जो अल्कोहल पीने वाला है तो उनका थोड़ा लाइफ स्टाइल चेंज करना पड़ेगा, उनको लाइफ से अल्कोहल को बंद करना पड़ेगा।
जो सिगरेट पीने वाला है उनको सिगरेट पीना बंद करना पड़ेगा। जो ओबेसिटी पीपल है, जो मोटापा है, मोटा आदमी है, उनका भी बहुत ज़्यादा खराटे आता है, तो उनका थोड़ा एक्सरसाइज करना है और मोटापा को कम करना है। अगर आप स्ट्रेट सीधा होकर लेटते हैं तो एक खराटे बहुत ज़्यादा आता है। इसीलिए जब आप सोएंगे तो आप लेफ्ट लैटरल या राइट लैटरल होके सोनाएं, मतलब आप सीधा नहीं सो के बाएं तरफ कात होके या दाने तरफ कात होके सोइए। इसमें आपका एयरवे का ऑब्स्ट्रक्शन नहीं होगा, जो आप सांस लेते हैं वो जो हवा जा रही है अंदर उसमें ऑब्स्ट्रक्शन नहीं होगा और आपका खराटे भी कम होगा। तो ये तो हो गया हमारा कुछ लाइफ स्टाइल चेंजेस है जिसको करके ये हम खराटे को कम कर सकते हैं। तो अल्कोहल बंद कीजिए, सिगरेट पीना बंद कीजिए, अगर ओबेसिटी है तो उसको कम कर दीजिए। अगर ऐसे नॉर्मल पीपल है जो इतना मोटापा भी नहीं है, अल्कोहल भी नहीं लेते हैं, फिर भी खराटे आते हैं, उनके लिए मैं आज दिखाऊंगा 6 ऑरोफैरिंजियल एक्सरसाइज जिसको इस्तेमाल करके आप खराटे की समस्या से निजात पा सकते हैं, इसका समाधान कर सकते हैं। ये एक्सरसाइज देखने से आपको बहुत ही कॉमन लगेगा, हो सकता है अभी कभी आपने ये एक्सरसाइज देखा भी नहीं होगा और आपका दिल में ये सोचाएगा क्या ये एक्सरसाइज करके ये खराटे बंद कर सकते हैं। लेकिन आप बिलीव कीजिए, सिर्फ 15 दिन कीजिए, 15 से 20 दिन के अंदर ही देखिए आपका खराटे आना जो समस्या है ये धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं। और ये एक्सरसाइज ऐसा है आप कभी भी कहीं भी कर सकते। आप ऑफिस में बैठे हैं तब भी आप ये एक्सरसाइज कर सकते, आप ट्रेन में जा रहे हैं, बस में सफर कर रहे हैं, तब भी ये आप एक्सरसाइज कर सकते। तो बैठे बैठे टीवी देख रहे हैं उसके साथ भी ये एक्सरसाइज कर सकते। बहुत ही सिंपल एक्सरसाइज है। आपको हो सकता है ऐसा लगेगा कि ये एक्सरसाइज में कि ऐसा हो सकता है कि खराटे बंद हो जाए, लेकिन एक बार आप बिलीव करके देखिए, 15 से 20 दिन कीजिए, देखिए आपका खराटे आना बंद हो जाएगा। और मुझे कमेंट्स करके बताएंगे जरूर कि आपका क्या रिजल्ट आ रहा है। तो चलिए आज मैं वो 6 ऑरोफैरिंजियल एक्सरसाइज सिखाता हूं जिसको इस्तेमाल करके आप ये खराटे का समस्या को, सोरिंग को या नाक बजाने वाला जैसे ऐसे करते इसको बंद कर सकते हैं और आपका फैमिली भी चैन से सो सकते हैं। तो चलिए आज वो 6 एक्सरसाइज हम देख लेते हैं। तो हमारा एक्सरसाइज है ओरोफैरिंजियल एक्सरसाइज। ये खराटे का जो कारण है क्या होता है, हमारा जीभ का टांग का पीछे का मासल और गला का पीछे का मासल वीक हो जाता है, कमजोर हो जाता है, रिलैक्स हो जाता है, जिसके वजह से वो एयरवे का ऑब्स्ट्रक्शन करता है। जो सांस लेता है वो जब जाता है वो जो मासल कमजोर हो गया, लटक गया, उसमें जाके क्या है धक्का मारता है, वो बाधा क्रिएट करता है और वहाँ पे जो मासल है उसमें वाइब्रेशन होता है जिसकी वजह से खराटे आता है। तो हमें वो मासल को स्ट्रॉन्ग करना है। प्रेगनेंसी के दौरान लेडीज़ों को हार्मोनल चेंजेस के कारण भी ये होता है और वेट गेन के कारण भी होता है, ये खराटे आता है। तो उनके लिए भी ये बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है खराटे कम करने के लिए। तो जो प्रेग्नेंट है वो भी ये कर सकते हैं। तो देखिए कैसे ये एक्सरसाइज करना है। नंबर 1 एक्सरसाइज, सीधा अच्छे से बैठ जाइए, बस कैसे ही बैठ जाइए, जीभ को बाहर निकालना है। जीभ को बाहर निकाल के 5 सेकंड होल्ड करना है, फिर धीरे से ले लेना है। धीरे से खींचेंगे, देखेंगे यहाँ पे खिंचवा आएगा, ठीक है। तो जीभ को पूरा निकाल के 5 सेकंड होल्ड कर लीजिए, उसके बाद आराम से उसको अंदर ले लीजिए। तो 10 बार ये एक्सरसाइज कीजिए। 5 सेकंड करके रखना है और अंदर ले लेना है। तो जितना हो सके आप बाहर निकालिए इसको। नंबर 1 एक्सरसाइज। नंबर 2 एक्सरसाइज, जीभ को गाल के यहां पे प्रेशर देना है
और फिंगर से उसको प्रेस करना है। देखिए कैसे करना है। जीभ को इधर धक्का मारना है, उंगली से जीभ को धक्का मारना है और 5 सेकंड इसको होल्ड करना है। देखिए यहां पे खिंचो आ रहा है, अंदर भी खिंचो आ रहा है। तो 3 बार लेफ्ट साइड में कीजिए, 3 बार राइट साइड में कीजिए। देखिए इस तरफ खिंचो आ रहा है। तो ऐसे करके 5 सेकंड होल्ड कीजिए, फिर छोड़ दीजिए, फिर कीजिए। तो 3 बार यहां पे कीजिए इस तरफ, 3 बार इस तरफ कीजिए, ऐसे 3 राउंड कीजिए। तो ये हमारा हो गया दूसरे एक्सरसाइज। तीसरे एक्सरसाइज में हम क्या करेंगे, टांग को, जो टांग का ये पार्ट है, एंडिंग पार्ट है, सामने वाला पार्ट है, इसको ये दांत जो नीचे वाला दांत की पार्टी है उसमें रख के प्रेशर देके टांग को ऊपर की तरफ लेंगे और इस हालत में हम ढोक गिलेंगे, ऐसे गिलेंगे। ठीक है, जैसे कुछ खाने का टाइम हम करते हैं ऐसे करना है। देखिए कैसे करना है। टांग को पहले इधर पे लगा दीजिए, तो 5 सेकंड इसको होल्ड कीजिए, टांग को ऐसा करके उसी दौरान आप 2 ढोक गिलिए, ऐसे कीजिए जैसे कुछ आप खाया होगा जा रहे अंदर। देखिए कैसे, फिर देख लीजिए। तो ऐसे आप 10 बार कीजिए। टांग को रखिए, तो 5 सेकंड इसको होल्ड करके उसी दौरान आप 2 बार ढेक लीजिए। पहले थोड़ा सा करने में दिक्कत होगा, 1 दिन 2 दिन करेंगे तो फिर आपको हैबिट पड़ जाएगा। ये हो गया हमारा तीसरा एक्सरसाइज। चौथा एक्सरसाइज है, टांग को पीछे की तरफ खींचना है। ये मुंह बंद करके करना है। देखिए कैसे करना है, पहले दिखा देता हूं। टांग को पीछे की तरफ खींचना है, पीछे की मसल पे। इसमें खिंचो आएगा, देखिएगा इसमें खिंचो आएगा, स्ट्रेंथ, ये मसल में आपको स्ट्रेंथ आएगा। जैसे फर्स्ट नंबर किया था, बाहर निकाला था, अभी क्या करें, पीछे की तरफ लेना है टांग को, जितना हो सके पिसाड़ देके पीछे की तरफ लेना है, मुंह बंद करके करना है इसको। तो ये 5 से 10 बार आप ऐसा कीजिए, पीछे की तरफ लेके होल्ड करके रखिए, वेट कीजिए 5 सेकंड, उसके बाद रिलैक्स कीजिए, फिर कीजिए, पीछे की तरफ लीजिए, फिर 5 सेकंड होल्ड करके फिर रिलैक्स हो जाइए। ये हो गया हमारा चौथा नंबर में। 5वां नंबर पे टांग को पैलेट ऊपर की तरफ, छाद, यहाँ पे पुश करना है, टांग से ऊपर को पुश करना है और 5 सेकंड होल्ड करना है और फिर ढेक लेना है, 2 ढेक, जैसे कुछ खा रहे ऐसे निकाल रहे ऐसे ही करना। देखिए कैसे करना है। तो जितना हो सके ऊपर की तरफ पुश कीजिए, जीभ से, मुंह बंद करके ही करना पड़ेगा आपका। टांग को ऊपर की तरफ पुश कीजिए, 5 सेकंड होल्ड कीजिए, उसी दौरान आप 2 बार निकाल दीजिए, ढेक गिलिए। ये हो गया हमारा 5वां नंबर। ये भी आप 5 से 10 बार कीजिए। तो ये एक्सरसाइज कभी भी कहीं पे भी कर सकते हैं, टीवी देखते देखते, बैठे बैठे, बस में, ऑफिस में, जहां टाइम मिला आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 6वां एक्सरसाइज बड़ा सिंपल एक्सरसाइज है, कुछ नहीं करना है, बैठ के इसको स्ट्रेच करना है, 5 सेकंड होल्ड करना है, फिर छोड़ना है, गला को स्ट्रेच करना है, गला और मसल को खींचना है। इसमें करने से ये स्ट्रेच आएगा। तो ये जो पूरा एक्सरसाइज है, ये 6 एक्सरसाइज जो मैं दिखाया, ये ओरोफैरिंजियल एक्सरसाइज है।
इसमें आपका जीभ के पीछे का हिस्सा स्ट्रांग होगा, गला का पीछे का मासल जो स्ट्रांग होगा। ये होने से आपका जो वीक मासल है, जब सांस लेते हैं, जब जाता है इनहेल करते हैं, तो ऑब्स्ट्रक्शन होने के बाद जो मासल है, रिलैक्स मासल, वो आ जाता है, तो आएगा नहीं। एयरवे पैसेज क्लियर रहेगा, कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं होएगा और आपका खर्राटे नहीं आएगा। ये साइंटिफिक है, एक करके देखिए। आपको बहुत ही सिंपल लग रहा है ये, आप सोच रहे कि इसमें होगा कि नहीं, लेकिन आप विश्वास करके 15 से 20 दिन कीजिए, उसके बाद मुझे कमेंट्स करके बताइए इसका रिजल्ट क्या है। तो ये कंटिन्यू करना पड़ेगा, ये नहीं कि आप एक दिन 2 दिन करके फिर छोड़ दिया, फिर एक सप्ताह बाद फिर कर रहा है, ऐसा नहीं है। ये कंटिन्यू आपको चाहे सुबह शाम जब भी आपको टाइम मिले आप कीजिए, और इसका ज़बरदस्त फायदा आपको बहुत ही जल्दी मिल जाएगा। तो ये सब कर सकते, छोटे से लेके बड़ा बुजुर्ग तक कर सकते, जिसका खर्राटे आते। अगर प्रेग्नेंट है आप तब भी कर सकते। प्रेगनेंसी में भी हार्मोनल चेंज के कारण बॉडी का वेट गेन हो जाता है, उसके कारण होता है, वो भी कर सकते। और आपका लाइफ स्टाइल चेंज कर दीजिए। अगर अल्कोहल आप लेते हैं तो अल्कोहल बंद कर दीजिए, सिगरेट पीते तो कम कर दीजिए। अगर आप ओबिसिटी है, आप मोटापा है, तो आप एक्सरसाइज करके, डाइटिंग करके आप मोटापा का कम कर दीजिए, तो आपका ये खर्राटे कम हो जाएगा। और जो हेल्दी है, कोई बीमारी नहीं है, फिर भी आता है, ये एक्सरसाइज कीजिए, देखिए आपको 15 से 20 दिन के अंदर आपको रिजल्ट आना शुरू हो जाएगा। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। ऐसे ही हेल्दी टिप्स, ऐसे ही हेल्दी ट्रीटमेंट मैं आप लोग के लेके आऊँगा। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट एंड शेयर करने में मत भूलिए। इसी के साथ आज वीडियो समाप्त कर रहा हूँ। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।